प्रसिद्ध गढ़ गणेश जयपुर। दोस्तों आज अपन यहाँ पर आ गए हैं गढ़ गणेश अपने सिटी के अंदर होते हुए। ठेठ ऊपर तक गई है अपने। कबूतर जैसे पहले चूहों से नहीं बीमारियां फैल रही थी क्या? चूहों से नहीं फैल रही थी पहले, ऐसे भी तो अब देखिए यहाँ का दृश्य आप। यहाँ तो सजावट हो रही है। अपन आ गए गाइस यहाँ पर गढ़ गणेश। देखिए आप कितना अच्छा व्यू है यहाँ का, अपने यहाँ का देखिए। कितना सुंदर नज़ारा है देखिए। दूर दूर तक पूरा जयपुर दिख रहा है, अपना पूरा जयपुर। ये देखिए संडे को अपन वापस आएंगे पूरे परिवार के साथ यहाँ पे।
वाह, चलिए अब अपन और ऊपर चलते हैं अपने। वाह, हरियाली, पहाड़। ये देखिए, भैया ब्लॉग बना रहे हो? हाँ भैया। मेरे को ले लो यार। नहीं यूट्यूब पे डाल दोगे भैया? हाय। मैंने यार मेरी चप्पल नीचे खोल दी। मैंने सोचा कि ऊपर मंदिर में चप्पल के पहन के जाए, लेकिन यहाँ पर जो भी आ रहे जा रहे हैं सब चप्पल पहन के आ रहे जा रहे हैं सब। वाह, देखिए संडे को जरूर आऊँगा मम्मी पापा के साथ, सबके साथ आऊँगा संडे को यहाँ पर। जरूर आएंगे संडे को यहाँ पर अपन। चलिए वो और ऊपर चलते अपन। सांस भर गई। वाह, अब देखिए
बारिश का मौसम हो चुका है। वहाँ से यार फायदे में था। मंदिर को में मालूम चल गया चढ़ाई बहुत ऊंची है। भाई रुक जा एक स्नैप बनता है क्योंकि ये गरज रहा है ना तो स्नैप पूरा तो कितना लेगा भाई अपन की लाना चाहिए। ये गिम्बल है ना भाई। हाँ भैया देखिए कितना अच्छा व्यू है यहाँ का। पूरा जयपुर दिखाया हमने यहाँ से, गढ़ गणेश जी के यहाँ से। हमारे बजरंग जी बैठे हैं आप। देखिए हमारे बजरंगबली जी को
कैसे देख रहे हैं। जय श्री राम। लोगों को इज्जत नहीं दे रहा है। ये डॉगिस भाई, ये डॉगिस भाई। एक ही वीडियो में पूरा जयपुर दिख गया। देखो गाइस, फैमिली, पूरा जयपुर दिख गया एक वीडियो में अपना। आज वीडियो में अपन को महसूस नहीं हो पा रहा है कि यहाँ पर कितना खुला है। देखिए हर जगह बारिश हो रही है आज, हर जगह। ये देखिए कुछ दिख ही नहीं रहा, हर जगह बारिश का माहौल, हर जगह। यहाँ कोई प्रोग्राम होगा जो यहाँ पर रसोई बनी हुई है। ये दाल मोट इधर बन रहा है, दाल मोट। क्या भैया? दाल मोट है, क्या बन रहा है यहाँ पे? ऊपर ही होंगे भैया, अगर बना रहे होंगे तो। हाँ वो आप देखिए गाइस, अभी आपको दिखाते हैं यहाँ का व्यू अपना। बारिश आ चुकी है यहाँ पर, देख सकते हैं आप। बारिश आ चुकी है। अपन अब ऊपर जाकर थोड़ी देर रुकेंगे बारिश में, नहीं तो अपन पूरे भीग जाएंगे। आप देख सकते हैं बिजली कड़क रही है। ये देखिए बारिश चालू हो चुकी है। यहाँ पानी के प्याऊ भी है। अब देखिए
कुछ नहीं दिख रहा मौसम में कुछ। यहाँ पे वो देख ही सकते हैं यहाँ पर कि मैं भी किस टाइम आया हूँ अपने घर गणेश। इस टाइम बारिश हो रही है पूरे अपने यहाँ पर एरिया मिर्ज़ापुर में। इधर गणेश जी के अपने यहाँ पर छत जो लगे हुए हैं इसके कारण मैं बचा हुआ हूँ। यहाँ पर बहुत से लोग हैं। तो यहाँ पर हरी हरी पेड़ों के अलावा और कुछ दिख नहीं रहा। Now lastly visibility zone on मिर्ज़ापुर। वहीं जा रहा हूँ मैं, इधर से होते हुए जाऊँगा उधर। वाह यार गाइस जी देखिए क्या तो व्यू है। मोरिया देखिए व्यू।
ये दुआ की तरफ आए हुए वाटर शॉर्टेज नहीं होगी पहले अगर रोड अब जाके थोड़ी विजिबिलिटी आई है, देख सकते हैं गाइस, ये देखिए। अब जाके थोड़ी विजिबिलिटी चालू होगी गाइस, देखिए अब आप, मेरा फ़ोन भीगने का डर लग रहा है, फ़ोन भीग नहीं जाए मेरा। कितना अच्छा व्यू है यहाँ का, आप सब देख ही सकते हैं गाइस। वहाँ तक नीचे जाने में तो मेरे को बहुत टाइम लगेगा अभी। कहना भी बारिश कम हो रहा है, इसलिए विजिबिलिटी आ रही है, नहीं तो आपको उधर का दिखाता हूँ मैं विजिबिलिटी अभी। कुछ लोग वहाँ पर टेंट के नीचे छुप रहे हैं बारिश से बचने के लिए। बाकी आप देखिए यहाँ के व्यू। अब चलते हैं पन्नू साइड।
देखिए विजिबिलिटी पीछे क्यों नहीं हो रहा है यहाँ का। चल चलते हैं, मेरे घर तो हो नहीं रही। चलते हैं पलम। जय श्री गणेश। 12 बजे दर्शन हो गए थे, मैं लेट पहुंचा था इस कारण। यहाँ के व्यू आप कुछ देख ही सकते हैं, कुछ इस तरीके के हैं। ये हमारा गढ़ गणेश मंदिर। चलिए अब चलते अपन। संडे को जरूर रहेंगे यहाँ पर फैमिली के साथ। ये देखिए यहाँ के, यहाँ से व्यू देखिए आप। मेरा फ़ोन पूरा भीग चुका है, ख़राब होने का डर लग रहा है। ख़राब नहीं होती भगवान। ये देखिए सुना तो है कि फ़ोन वाटर प्रूफ है ये वाला, लेकिन आज देख ही लेते हैं। अगर वाटर प्रूफ हो तो भगवान जैसे बच जाएगा। वाह, चलिए। देखिए पता नहीं आज टाइम पर मैं पहुंच नहीं पाया। गणेश जी के दर्शन हो ही नहीं पाए मेरे को। 12 बजे के करीब दर्शन थे, मैं लेट पहुंचा आज। वाह, हाँ अभी भी बारिश है और ये खूब देखिए, दिख नहीं पा रहा। वाह कितना अच्छा व्यू है, देखिए। हे भगवान, बारिश चालू हो जाए वापस।
शुरू हो गई बारिश तो वापस। हाँ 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 वाह। देखिए पूरे जयपुर का दृश्य देखिए यहाँ से यार, पूरे जयपुर देखो यहाँ से। और चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करो जल्दी। मेरे चैनल का हैंडल है @केशव7786। मेरा फ़ोन पूरा भीग चुका है। यहाँ के नज़ारे देखिए, यहाँ का व्यू देखिए। नाहरगढ़ के लिए ये गढ़ गणेश, नाहरगढ़ क्या, परसों गया था नाहरगढ़ से, वही नाम ऊपर आ रहा है। ये प्रसाद लेकर के आया था मैं, लेकिन टाइम पर पहुंच नहीं पाया, प्रसाद चढ़ा नहीं पाया, इसलिए मैंने बाहर से ही बोल दिया लो प्रभु को प्रसाद भोग लगाइए। गिरने का भी डर है यहाँ पे। आप सब आए हैं तो ध्यान से आइएगा दोस्तों, गाइस। इधर ये जो पत्थर है, बारिश में आप सब फिसल सकते हैं। गणेश जी भगवान ने आशीर्वाद बरसाया, बारिश रुका दी जब तक मैं उतरूँ। गणेश जी भगवान को मैंने बोला था कि प्रभु बारिश रुकवा दीजिए घर तक जाने के लिए, तो प्रभु ने बारिश रुकवा दी। प्रभु की जय हो, जय श्री गणेश, जय श्री गणेश। ये देखिए संडे को जरूर आऊँगा पापा मम्मी के साथ, मम्मी को लेकर के विथ फैमिली। गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, और कमेंट भी करें कि आपको मेरा ब्लॉग कैसा लग रहा है। अच्छे अच्छे कमेंट करिए जिससे मैं आगे और अच्छे अच्छे ब्लॉग्स बना पाऊँ। देखिए
देखिए ये डॉगी जी हमारा स्वागत करने के लिए यहाँ पर रुके हुए हैं। बोले आइए। तो गाइस अब आप बताइए कि गण गणेश का व्लॉग कैसा लगा। जब आज मैं गया था गण गणेश ट्रैवल पूरा वीडियो कैसा लगा, अब आप मेरे को बताइए, कमेंट में बताइए। अब वहाँ का वेदर क्लाइमेट वो क्या है ना, मैं लेट पहुँचा वहाँ पर, 12:15 बजे करीब पहुँचा था, इसलिए मैं क्या ना दर्शन नहीं करा पाया। मैं खुद देखो, आपने देखा होगा वीडियो में प्रसाद लेके गया था, लेकिन मैं भोग चढ़ा नहीं पाया क्योंकि मैं लेट पहुँचा था। 12 बजे के बाद लेट हो गया था मैं। अब नेक्स्ट वेडनेसडे देखेंगे अपन, नहीं तो भी हो सकता है तो इस बार संडे को जा सकते हैं फैमिली के साथ। तो फिर आप चैनल को मेरे साथ बने रहने के लिए चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करके रखें। नेक्स्ट वीडियो आपको ज़रूर मिल जाएगा। I just wanna go out on a walk with you. Baby, you know I just like to talk with you.